Hello Friends, Welcome to Literary Love चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप कोई भी वीडियो का भी मिस ना करें साथ ही अब आप हमें Facebook पे भी follow कर सकते हैं Friends, आज की वीडियो में हम बात करेंगे English poet और playwright William Shakespeare की एक sonnet के बारे में जिसका नाम है When My Love Swears That She Is Made Of Truth इसे sonnet 138 के नाम से भी जाना जाता है इसे 1590s में लिखा गया था लेकिन इसे publish किया गया था 1599 में उनकी collection The Passionate Pilgrim में साथ ही इसे बाद में 1609 की जो edition थी Shakespearean sonnets उसे में भी publish किया गया था Friends, जैसा कि आप सभी जानते ही हैं ये एक Elizabethan sonnet है इसलिए इसकी 14 lines, 3 quatrains और 1 कपलेट में बाटी गई है साथ ही इसकी rhyming scheme है A, B, A, B, C, D, C, D, E, F, E, F, G, G Friends, इस sonnet की theme है Truth, Lies and Love यानि सच, जूट और प्यार इस poem में poet कहते हैं कि वो और उनकी beloved दोनों ही एक दूसरे से जूट कह रहे हैं और वो दोनों ही ये बात जानते हैं कि सामने वाला जूट कह रहा है लेकिन वो फिर भी सच को नहीं accept करना चाते क्योंकि उनके according प्यार में इस तरह के जूट बोलना कोई गलत बात नहीं है बलकि ये उनके प्यार को एक और अच्छी feeling देता है Friends, William Shakespeare एक Elizabethan poet, dramatist, essayist और actor थे उनका जन हुआ था 26 April 1564 में और उनकी death हुई थी 23rd April 1616 में उन्होंने अपनी पूरी lifetime में 37 plays और 154 sonnets लिखे हैं और उनके सभी plays और sonnets आज भी उतने ही popular और fresh हैं तो चलिए Friends, अब poem पर आते हैं और इसे line by line read कर समझने की कोशिश करते हैं When my love swears that she is made of truth यानि जब मेरी lover, मेरी जो beloved है वो swear करती है यानि कसम खाती है कि she is made of truth, वो honest है, वो जो कह रही है, वो सच है I do believe her, though I know she lies तो मैं उसका विश्वास करता हूं, भले ही मैं ये बात जानता हूं कि वो जूट कह रही है That she might think me some untutored youth यानि वो मुझे समझती होगी, कोई untutored youth यानि वो मुझे एक young man मानती होगी, जो की बेवकूफ है जादा समझदार नहीं है, कम उम्र का young man समझती है इसलिए मुझसे जूट कहती है Unlearned in the world's false subtilities जिसे की इस दुनिया की जो जूटी बाते हैं, उसका कोई experience नहीं है यानि मेरी beloved मुझे एक ऐसा बेवकूफ young man समझती होगी जो इस दुनिया से unexperienced है, इस दुनिया में क्या सही है, क्या गलत है ये बात जानने की काबिलियत मुझ में नहीं है ऐसा ही मेरी beloved सोचती होगी तो इस तरह से मैं ये मान सकता हूँ, कि वो मुझे अभी भी young समझती है ये मानती है कि मैं बहुत कम उम्र का हूँ जबकि वो ये बात जानती है कि मुझे काफी उम्र हो गई है मैंने अपनी life की जो best days है, उन्हें जी लिया है अब मेरी एक उम्र हो चुकी है, मैं अब समझदार हो चुका हूँ simply I credit her false speaking tongue फिर भी मैं उसकी जूट कहने वाली जुबान को मान लेता हूँ यानि जो भी जूट वो मुझे कहती है, मैं उन सभी को accept कर लेता हूँ, मान लेता हूँ on both sides, thus is simple truth suppressed और इस तरह से दोनों ही तरफ से जो सचाई है वो दबा दी जाती है यानि ना ही वो सच मुझे कहती है, वो मुझे सजूट कहती है और ना ही मैं उसकी बातों को काटता हूँ, उसे सच बताता हूँ उसके सामने ऐसे act करता हूँ, जैसे मैं एक young man हूँ तो हम दोनों ही एक दूसरे से जोट कह रहे है बट वेरफोर सेज, she not she is unjust मगर आखिर वो अपने कहे जोट को क्यों नहीं मानती है यानि वो क्यों नहीं ये बात मानती है कि वो जो कह रही है वो गलत है, वो जोट है और मैं ये बात क्यों नहीं accept करता हूँ कि मैं old हूँ, मैं समझदार हूँ, मैं सभी बातों को समझता हूँ, को young man नहीं हूँ क्योंकि लव की जो best quality है, लव के बारे में जो सबसे अच्छी चीज है वो ये है कि वो एक दूसरे पर trust करने के लिए pretend करती है यानि जो lovers होते हैं वो ऐसे pretend करते हैं कि वो अपने lover पर विश्वास करते है और हम भी यही कर रहे है और साथ ही प्यार में लोग एक दूसरे को अपनी उम्र बताना नहीं चाहते है यानि दोनों ही जो lovers हैं वो ये नहीं बताना चाहते कि उनकी उम्र क्या है कोई भी ये नहीं कहना चाहता कि मैं old हूँ, young नहीं हूँ therefore I lie with her and she with me इसलिए मैं उससे जूट कहता हूँ और वो मुझसे जूट कहती है यानि हम दोनों ही एक दूसरे से जूट कहते है और भले ही हमारे अंदर बहुत सारे फॉल्स है हम दोनों एक दूसरे से जूट कहते हैं लेकिन ये जूट हमें flatter करते हैं, यानि हमें और अच्छा फील करवाते हैं, हमें loved फील करवाते हैं, और इसलिए ये जूट कहना हमारे लिए गलत नहीं है. तो friends, यहाँ पर ये poem खत्म होती है, poem में poet ये बताते हैं कि कभी-कभी, लोग एक दूसरे से सच नहीं कहते हैं, और इसके पीछे एक reason ये होता है कि उन्हें डर होता है, कि अगर वो सच कह देंगे, जूट को नहीं छिपाएंगे, तो उनका प्यार खत्म हो जाएगा और उनक Shakespeare की Sonnet 138, When My Love Swears That She Is Made Of Truth.